स्वेच्छा प्रीमियम डिटॉक्स ग्रीन टी कहवा। यह एक तरह का ग्रीन टी है जो जड़ी बूटियों के मिश्रण तथा बेहतरीन मसालों से बनाया जाता है तथा इसका स्वाद लाजवाब है। इसे बनाना बहुत ही आसान है तथा घर, ऑफिस तथा ट्रेवलिंग में ले जाया जा सकता है। इसका मन भावन सुगंध हमारे इंद्रियों को राहत प्रदान करता है तथा थकावट के बाद इसका प्रयोग करने से तनाव थकान कम करता है। इसका गन पैक शरीर के हानिकारक पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। इसके उपयोग किया जाने वाला मसाला जड़ी बूटियां पाचन में सुधार करता है तथा सर्दी खांसी से राहत प्रदान करता है। मैं प्रतिदिन पूरा परिवार इसका इस्तेमाल करते हैं, आप भी करें। धन्यवाद।